अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। तो व्यूअर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं कि जो न्यू कार कंपनीज आ रही हैं मार्केट के अंदर, उनको किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए और जो गलतियां पुरानी गाड़ियां पाकिस्तान में कर चुकी हैं, क्या उन गलतियों की गुंजाइश नई कंपनीज के पास होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो सीधे चलते हैं मुद्दे की बात की तरफ। तो इन द लास्ट 1 ईयर मैंने कुछ गाड़ी को रिव्यूज़ किए, जैसे कि मैंने नई कल्टस का रिव्यू किया। तो जब मैं पीछे बैठा तो उसकी लेग स्पेस कम थी। किया पिकांटो अभी भी लॉन्च हुई है, मैं उसमें पीछे बैठा तो उसमें भी मुझे लेग स्पेस, जो मेरी टांगें थी वो अगली सीट के साथ लग रही थी। एक ये नई कंपनी, चाइनीज़ कंपनी री लॉन्च कर रही है Z100 को, उसका रिव्यू मैंने किया तो मेरी लेग स्पेस भी कम थी और हेड स्पेस भी कम थी। तो ये क्या वजह है कि कल्टस, पुरानी शेप, फर्स्ट जनरेशन वाली कल्टस, मेहरान में हमने ये चीज़ें बर्दाश्त की हुई हैं, इवन होंडा सिटी वगैरह में भी उसमें हमने ये चीज़ें बर्दाश्त की हुई हैं। तो क्या वजह है कि वो वाले लॉलीपॉप हमें फिर खाने को मिल रहे हैं, जो ख़ास तौर पे उस दौर में कि 660 सीसी जैसी जापानीज़ गाड़ियाँ जब पाकिस्तान में आईं तो हमें पता चला कि ये भी कोई चीज़ होती है। हमें पता चला कि एक छोटी गाड़ी में भी बैठ के पिछले बंदे आराम से लग्जरी इंजॉय कर सकते हैं। उनको भी हेड वेस्ट जैसी फैसिलिटी, सीट आगे पीछे करने वाली फैसिलिटी, सीट मैनुअली आगे पीछे करने वाली फैसिलिटी ये मिल सकती है। ऑन टॉप ऑफ दैट डिसेंट लेग स्पेस के आराम से 6 फुट का बंदा उसमें आराम से बैठ सकता है। तो ये जो नई गाड़ियाँ आ रही हैं, क्या ये अपनी रिसर्च पूरी नहीं कर रही, या बस ये आना चाहती हैं कि हाँ जी पाकिस्तानी मार्केट में आएंगे तो लोग नई शेप देखेंगे तो एकदम से कूद पड़ेंगे। ऐसे नहीं होता। आपको पता चलें कि अक्सर लोग मुझसे पूछते थे कि फॉ कैसी गाड़ी है, फॉ कैसी गाड़ी है, हम फॉ लेना चाहते हैं, कुछ इसके बारे में हमें बताएं। तो जिसने वो गाड़ी ख़रीदी और जिसने वो गाड़ी चलाई, हमें यही सुनने को मिलता था कि फॉ इज़ अ गुड कार, अच्छी गाड़ी है, रिलायबल गाड़ी है, पावर वाली है, जान वाली है, और जो लेते हैं वो खुश रहते हैं उससे। मगर वो 10-11 लाख की गाड़ी जब कोई रीसेल करने हमारी मार्केट में आता था, मेरा शोरूम जेल रोड पे है, तो हम उसको क्या रेट लगाते थे, प्लीज़ माइंड ना कीजिएगा जिनके पास है, 6 लाख, 7 लाख, 6.5 लाख, इस तरह के हम रेट लगाते थे उस गाड़ी को। अब मुझे याद भी नहीं कि वो मॉडल क्या होता था, क्योंकि इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट, हमें पता है उसकी रीसेल नहीं है। वो कोई बंदा, कोई शहजादा आ गया तो शायद कोई 7-8 लाख की ले जाए, तो उसको हम ईजी होके लेते हैं कि चलो यार आएगी, तो अगर नहीं भी बिकेगी तो चलो घर चलती रहेगी। तो हालांकि वो गाड़ी के रिव्यूज़ अच्छे थे और हमें जेन्युइनली उसके अच्छे रिव्यूज़ मिलते थे, मगर क्योंकि वो गाड़ी ज़्यादा बिकी नहीं और इस वजह से हम उसकी रीसेल, एक तो एंड कस्टमर भी इस्टेब्लिश करते हैं कि रीसेल कैसी जाएगी, और फिर हम लोग भी इस्टेब्लिश करते हैं कि यार क्योंकि ये गाड़ी रोड पे ज़्यादा नज़र नहीं आ रही तो इसकी रीसेल तो अच्छी हो ही नहीं सकती। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं कि जिनको आपने देखना है कि कस्टमर एक्सेप्टेबिलिटी क्या है। अब पिकांटो लॉन्च हुई है 19-20 लाख रुपए की, 19 लाख रुपए की मैनुअल लॉन्च हुई है, 20 लाख रुपए की ऑटो लॉन्च हुई है। कल मैंने Z100 का रिव्यू किया तो वो 15 लाख की लॉन्च हो रही है, और कल्टस जो है चलें वो 20 लाख की, मगर वो मार्केट की गाड़ी है, कल्टस मार्केट की गाड़ी है, तो उसकी एक्सेप्टेबिलिटी ज़्यादा है। तो हम बात करें न्यू एंट्रेंट्स की, तो उनको क्या करना चाहिए, कम अज़ कम जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में क्लियर हों। पाकिस्तानी नीड ऑटोमेटिक वेरिएंट, ठीक है। कल CEO जब मैंने वो Z100 का रिव्यू किया तो वो कहते हैं सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन अभी शुरू में लॉन्च करेंगे, इस लॉट के बाद ऑटो आएगी। देखें, पाकिस्तानी जो हैं वो फ़िलहाल ऑटोमेटिक वेरिएंट भी उतनी ही शिद्दत से चाह रहे हैं जितना लोग मैनुअल चाहते थे। दूसरा, बेसिक नेसेसिटीज़ जो हैं, कम अज़ कम आपका एक वेरिएंट ऐसा होना चाहिए जो आपको रिट्रैक्टेबल पावर साइड मिरर्स है, ठीक है, बटन दबाएं तो साइड वाले शीशे खुल जाएं, वेरी बेसिक, नथिंग बिग, कोई मेजर हम पुश स्टार्ट नहीं मांग रहे। पीछे बंदा जो बैठे है उसका लेग स्पेस और हेड स्पेस डिसेंट हो, ठीक है, पीछे वालों को बैठ के ये ना लगे कि हम सौतेले माँ बाप के बच्चे हैं, ठीक है, मतलब है कि डिसेंट लेग स्पेस, डिसेंट हेड स्पेस होना चाहिए, वेरी रिस्पेक्टफुली, कोई इतनी हम ज़्यादा नहीं मांग रहे, ठीक है। 660 सीसी जितनी आज तक खरीदी और मैंने जितनी आज तक बेची, चाहे जैसे मर्जी गाड़ी होती है, टेंटो टाइप, कॉन्टेर टाइप, या ये रूक्स वगैरह, ठीक है, जो मार्केट में नहीं चल पाई, ठीक है, उनकी लेग स्पेस और हेड स्पेस भी अच्छी होती थी, ठीक है। सिवाय एक माशाल्लाह एक गाड़ी थी डायहाट्सू इजी के नाम था, जो बिल्कुल ही डड्डू शेप की थी, उस पर पीछे बैठ के मुझे लगता था कि हाँ यार ये पीछे से इसकी जो है ना हेड स्पेस, लेग स्पेस कम है। उसके अलावा शायद किसी गाड़ी में
कुछ गाड़ियाँ होती हैं जापानीज भी जो स्पोर्ट्स लुक में होती हैं, उनकी पीछे लेग स्पेस कम होती है, मगर वो जस्टिफाइड है क्योंकि वो बनाई ही उन्होंने स्पोर्ट्स शेप हुई है। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम बेसिक रिसर्च ही पूरी नहीं रख रहे और हम गाड़ियाँ लॉन्च करवाए जा रहे हैं। मेरी इस लेग स्पेस के अलावा किया पिकांटो और इवन Z100 से कोई रिजर्वेशन नहीं है। एक और एडवाइस मेरी ये है, देखिए मैं एक डीलर हूँ जो सन 2013 से यहाँ पे आके बैठा हुआ है और ये मेरी ऑब्जर्वेशंस हैं, टेक इट इफ़ यू वांट। एक और एडवाइस मेरी ये है, कल्टस जो है वो मार्केट में एस्टैब्लिश ब्रांड है, वैगनार जो है वो मार्केट में एस्टैब्लिश ब्रांड है, ठीक है। जो न्यू एंट्रेंट्स आ रहे हैं कुछ इस तरह की प्राइस ऑफर करें जिससे कस्टमर के मुंह में पानी आए, जिसको कस्टमर को देख के बोले हाँ यार दिस इज़ गुड। कल्टस जो है वो 20 लाख की है, स्विफ्ट जो है वो इससे ऊपर की है, होंडा सिटी जो है वो इससे ऊपर की है, वैगनार जो है 16 लाख की है, थोड़ी छोटी लगती है, मैनुअल है अभी तक उसमें जो लॉन्च की हुई है। सुजुकी ऑल्टो जो है वो 15.25 की मिल रही है ऑटोमेटिक वेरिएंट। हम 1000 सीसी कुछ इस तरह की लॉन्च करें, कुछ प्राइस कंपेटिटिव हो, कुछ फीचर्स उसमें अच्छे हों और एक दफ़ा आपकी गाड़ी चल जाए उसके बाद आप जो है आहिस्ता आहिस्ता प्राइस ज़्यादा कर दें, ठीक है। आई स्टिल रिमेंबर सुजुकी वैगनार जब लॉन्च हुई थी, मैंने शायद ये बात पहले भी की हुई, आज मैं फिर कहता हूँ, वो एक ऐसी गाड़ी थी जो नहीं चली थी, इट वॉज अ फेल्ड कार, ठीक है। अभी आप तो मेरी बात को यकीन नहीं करेंगे मगर कोई ऐसी बात नहीं है इसमें। वो चली थी क्रीम और ऊबर की वजह से, एंड यूजर्स ने उसको पसंद नहीं किया था। क्रीम ऊबर से जब एडवाइस लेते हैं जी हम कौन सी गाड़ी चलाएं, यानी ड्राइवर या एंड जो कैप्टन होते थे वो कहते थे हम कौन सी गाड़ी खरीदें, तो उन सब ने कहा कि वैगनार लें, लोकल 0 मीटर मिल रही है, 9-10 लाख की मिल रही है, अपना स्पेयर पार्ट्स भी सस्ते होंगे, रीसेल वैल्यू भी अच्छी होगी, सुजुकी कंपनी है, ये बोल बोल के जनाब वो आज 16 लाख पे पहुंची हुई है, ठीक है। तो सुजुकी देखिए, इवन सुजुकी ऑल्टो ने जो ये अपनी 660 सीसी लॉन्च की है, ठीक है, इनकी प्राइस इंक्रीज का जो इन्होंने लॉन्च करते साथ ही 2 महीने बाद जो इंक्रीज की है कोई तुक नहीं बनता। उन्होंने मार्केट में टेस्टर मारा है कि 660 सीसी की एक्सेप्टेबिलिटी कैसी है, उन्होंने चेक किया कि यार एक्सेप्टेबिलिटी फिट है, ठक करके उन्होंने प्राइस 2 महीने बाद इंक्रीज कर दी। जब उनको पता चला कि हाँ जी लोग जो हैं ये तो हंसी खुशी 10, 11 और 13 लाख रुपए के वेरिएंट्स आराम से ले रहे हैं, उन्होंने ठक करके प्राइस इंक्रीज कर दी, ठीक है। अब उनको फील हो रहा है कि आप यहाँ पे नॉर्मल है तो कुछ ऐसा यहाँ पे रहेगी। तो प्राइसेस जो हैं आप कुछ इस किस्म की रखें कि मार्केट कंपेटिटिव हो। एक दफ़ा आपका प्रोडक्ट चल जाए तो फिर 25-50 करके इंक्रीज करते हैं, जो पाकिस्तानी कार मैन्युफैक्चरर्स का वतीरा है। आप लोगों के फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट सेक्शन हमेशा ओपन है। आप मेरी बातों के साथ एग्री करते हैं या डिसएग्री करते हैं, रिस्पेक्टफुली कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। और आप लोगों के पास भी अगर कोई एडवाइस है कार मैन्युफैक्चरर्स को देने के लिए, देखिए हमारी पर्सनल ख्वाहिश है कि पाकिस्तान में जो आके अपना प्लांट लगा रहा है, इन्वेस्टमेंट ला रहा है, ठीक है, और एम्प्लॉयमेंट के ज़राए उससे ज़्यादा होंगे, हमारी ख्वाहिश है कि वो सस्टेन भी करें, ठीक है। दिली ख्वाहिश हमारी ये है, हमें कोई शौक़ नहीं है कि हम जो है जापानीज़ का कलमा पढ़ते रहें या उनका विज़ करते रहें कि जापानी 660 थी बड़ी अच्छी होती थी, ये वो हमें, मुझे पर्सनली कोई शौक़ नहीं है। सुजुकी ऑल्टो ने इंसानों वाली हरकत की है। सुजुकी ऑल्टो के साथ जब लॉन्च की है तो ऑटोमेटिक वेरिएंट लॉन्च किया है, एयर बैग्स दिए हैं, साइड वाले रिट्रैक्टेबल पावर साइड मिरर्स दिए हैं, तमीज़दार हरकत की है, मैं इनसे खुश हूँ, ठीक है। अगर ये वही वाली जो है फजूल हरकत जो वैगनार की दफ़ा की थी, सिर्फ मैनुअल वेरिएंट्स लॉन्च करके गाड़ी में फिर से मैनुअल की जो है वो लॉलीपॉप पकड़ा देते तो मुझे बुरा लगता, ठीक है। तो हमारी ख्वाहिश है कि आप जो हैं कुछ इस किस्म की चीज़ें लॉन्च करें जो मार्केट में अवेलेबल नहीं हैं या कम हैं या जिसमें ज़रूरत है, ठीक है। आपके सामने 1300, 1600, 1800 सीसी वो जनाब 30 से 40 लाख रुपए की चली गई, जैसे कि जनाब अपना गाड़ी ना हो गई, प्लॉट हो गया जो आपने ख़रीद के उसके बाद घर बनाना है। तो कुछ इस किस्म की चीज़ें लॉन्च करें जो जिसको देख के मज़ा आए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाएं, नए हैं तो सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह एक बेहतर वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।